Okay, so can you see this? यस सर। तो कल ये हमने देखा था डेरिवेशन वगैरह का, ज़्यादा नहीं कुछ नहीं करने का, वी हैव टू लेट्स स्टार्ट लुकिंग एट दिस इक्वेशन 8 एंड प्लॉटिंग इट। सो इफ यू लुक एट दिस इक्वेशन 8, दिस टर्म विच इज जस्ट सी पी बाय माइनस डेल्टा एच आर इज अ कॉन्स्टेंट, सी पी इज कॉन्स्टेंट, हीट ऑफ रिएक्शन इज कॉन्स्टेंट, and because delta hr is negative for exothermic reaction, this slope is m is equal to positive for exothermic reaction, and because delta hr is positive for endothermic, it will be negative for endothermic reaction. Is that clear why this is slope is positive and negative? Okay, and that is why you yes. see that exothermic reaction ke liye angle is this way, you have it on this side, and endothermic you have on this side, because negative slope to aayega either second quadrant mein aayega or fourth quadrant mein aayega jab ye aur ye first quadrant mein aayega. That is one thing. Second thing, if you look at this, xa is equal to m into t2 minus t1, right? Ye m liya constant humne cp bar minus delta hr into t2 minus t1, that is delta t. So xa is equal to m t2 minus mt1, and at t2 equal to t1, so that is at feed condition, x a equal to 0 rahega. So that is the point which you get here. 0 rahega x a at temperature T1, that is field condition. And as the temperature conversion is increased, what will happen is, as the conversion is increased, jaise ye temperature conversion badhta hai yahan par, the temperature will increase for exothermic reaction, because heat is evolved. Heat is released because we're talking about adiabatic process here. So, jitna bhi heat in release hoga because of heat of reaction, temperature will increase. So, that is what is happening here, right? As a temperature conversion badega, वैसे temperature badega yahan par, right? That means it is going like this. As the conversion is increasing, the temperature is increasing. ठीक है? And for endothermic reaction, it is reverse. So as the conversion increases, because heat is absorbed, the temperature is going to reduce. As the conversion बढ़ रहा है यहाँ पर, as the temperature घट रहा है. Is this clear? These are all MCQ questions for you. Yes, sir. Okay. So now, what we had started looking at is inerts का effect क्या होगा. Suppose this is your feed condition. इनिशियल फीड कंडीशन में भी सम इनर्ट्स है उसमें, राइट? जीरो नहीं है, वट एवर इट इज, वट एवर इनर्ट्स कंडीशन आ जाए, अगर डिक्रीज किया तो क्या होगा और इंक्रीज किया तो क्या होगा, ये हमने देखा था, राइट? इफ यू डिक्रीज द इनर्ट्स, तो कॉन्सेंट्रेशन इंक्रीजेस, रेट इंक्रीजेस, कन्वर्जन इंक्रीजेस, हीट रिलीज इंक्रीजेस, T2 इंक्रीजेस, राइट? दिस इज एसेंशियली डिक्रीज इनर्ट्स. और उल्टा रहेगा, अगर इंक्रीज किया इनर्ट्स तो कॉन्सेंट्रेशन डिक्रीज होगा, रेट डिक्रीज होगा, कन्वर्जन डिक्रीज होगा, एंड हीट रिलीज डिक्रीज होगा, T2 डिक्रीज होगा. इज दैट क्लियर? तो रिवर्स इज यस फॉर एंडोथर्मिक, ये समझ में आया तो उल्टा एंडोथर्मिक के लिए, बिकॉज एंडोथर्मिक हीट इज अब्सॉर्ब्ड. So what will happen is, if we increase inerts, again temperature will again decrease further. Increase inerts होगा, decrease inerts होगा. ये बराबर है क्या? बराबर है.
डिक्रीज इन इनर्ट्स होगा तो कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा होगा ना, एंडोथर्मिक में टेम्परेचर कम होता जाएगा. ओके बराबर राइट. सो डिक्रीज इन इनर्ट्स क्या, तो या वी विल टेक दैट दिस लॉजिक, दिस सेम लॉजिक हियर. तो डिक्रीज किया इनर्ट्स, इनर्ट्स तो कॉन्सेंट्रेशन बढ़ेगा, कॉन्सेंट्रेशन बढ़ेगा तो रेट बढ़ेगा, रेट बढ़ेगा कन्वर्जन बढ़ेगा, यहाँ पर हीट एब्जॉर्ब ज़्यादा होगा तो टेम्परेचर डिक्रीज हो जाएगा राइट. एंडोथर्मिक के लिए उल्टा हो जाएगा, यहाँ पर आगे सब सेम रहेगा. ठीक है, इज दैट अंडरस्टूड? यस सर. ओके, इफ यू हैव एनी डाउट्स आस्क, बिकॉज इस पे एमसीक्यूज आ सकते हैं आपको. ओके, सो दिस का या सर एक डाउट था. T1 सर फीड का टेम्परेचर है तो वो हमेशा कांस्टेंट ही होगा ना, मतलब हम एक्सोथर्मिक के लिए टेम्परेचर कम लेते हैं और एंडोथर्मिक के लिए ज्यादा लेते हैं? नहीं नहीं, सी यू आर बेसिकली इज टेलिंग यू द कॉन्सेप्ट्स हियर, अज्यूमिंग द फीड टेम्परेचर इज कांस्टेंट, व्हाट इज द इफेक्ट इफ इट इज एक्सोथर्मिक रिएक्शन, व्हाट इज द इफेक्ट इफ इट इज एंडोथर्मिक रिएक्शन. एक्चुअल फीड कंडीशन इज नेवर लो, बिकॉज इन अ रिएक्टर अगर रिएक्शन 500 डिग्री सेंटीग्रेड पर है तो योर फीड कंडीशन इज नॉर्मली 500 डिग्री सेंटीग्रेड. बिकॉज अगर 298 पे अगर फीड दिया तो रिएक्शन होगा ही नहीं, कोई फायदा नहीं है रिएक्शन में, रिएक्टर फीड करके. सो नॉर्मली दैट प्री हीटिंग ऑफ द फीड टू ऑलमोस्ट रिएक्शन टेम्परेचर, मे बी अराउंड दैट. एक्सोथर्मिक हुआ थोड़ा कम करेंगे बिकॉज हीट रिलीज होता है. इफ इट एक्सोथर्मिक रिएक्शन 500 तक चल रहा है, रिएक्शन हो रहा है, तो यू मे हीट इट टू 400. तो एटलीस्ट थोड़ा रिएक्शन होना चाहिए और हीट रिलीज होना चाहिए, सो द टेम्परेचर इंक्रीजेस. एंडोथर्मिक रहेगा तो 500 है तो 500 पर ही फीड करेंगे, बिकॉज अदरवाइज वो कूल हो जाएगा. दिस जस्ट टू एक्सप्लेन यू द कॉन्सेप्ट क्या होगा इन सिचुएशंस लाइक एक्सोथर्मिक रिएक्शन रहा तो क्या होगा, एंडोथर्मिक हुआ तो क्या होगा, और इनर्ट्स का क्या इफेक्ट होगा. दैट इज टू जस्ट डिमॉन्स्ट्रेट दैट. एक्चुअली ऐसा कभी नहीं होता है कि फीड टेम्परेचर इज वेरी लो एंड रिएक्शन टेम्परेचर इज वेरी हाई. नो, ओके सर. या सर, एंडो में इनर्ट्स इंक्रीज किए तो टेम्परेचर डिक्रीज हो जाएगा ना, क्योंकि ऑलरेडी हीट एब्जॉर्ब हो रही है. एंडो में क्या होगा, सी इफ यू इंक्रीज इनर्ट्स क्या होगा एंडोथर्मिक रिएक्शन में, व्हेन यू इंक्रीज इनर्ट्स व्हाट हैपेंस टू कंसंट्रेशन? डिक्रीज हुआ सपोज, अगर डिक्रीज हो गया तो ये क्या हो जाएगा? हीट एब्जॉर्ब्ड है वो, नॉट रिलीज नहीं है. हां डिक्रीज हो जाएगा सर. नहीं डिक्रीज नहीं होगा, इंक्रीज होगा. समझे ना? सर इनर्ट्स भी तो है ना. हां इनर्ट्स भी तो है ना. इनर्ट है, लेकिन वी आर सेइंग वी आर जस्ट अ रिलेटिव थिंग. यू आर टॉकिंग अबाउट व्हेन यू से डिक्रीज और एनी डिक्रीज इनर्ट्स, दैट मींस देयर इज ऑलरेडी सम इनर्ट्स हियर. यहाँ पर जीरो नहीं है इनर्ट्स, रिलेटिवली यू आर टॉकिंग अबाउट. कि अगर मैंने सपोज इनिशियली मैंने 20% इनर्ट्स लिया, ओके, एंड देन आई इंक्रीज इट टू 30% इनर्ट्स, देन व्हाट हैपेंस? व्हेन आई सेड डिक्रीज इनर्ट्स, व्हेन आई 20% मैंने 10% किया, तो क्या होगा? बेसिकली रिलेटिवली बता रहा है कि व्हाट इज द इफेक्ट ऑफ इंक्रीजिंग द इनर्ट्स फ्रॉम बेसलाइन. दिस इज अ बेसलाइन, बेसलाइन कुड बी एनीथिंग, बेसलाइन कुड बी 20% इनर्ट्स, 30% इनर्ट्स, 0% इनर्ट्स, डजंट रियली मैटर. राइट, अगर 0% है तो इंक्रीज करना है तो ऐड करने का, डिक्रीज करना है डिक्रीज नहीं कर सकते. राइट, सो इट हैज टू बी सम इनर्ट्स एट द बेसलाइन, बिकॉज़ वी टॉकिंग अबाउट डिक्रीजिंग इनर्ट्स आल्सो. सो दैट्स व्हाई आई एम सेइंग जो बेसलाइन रहेगा, बेसलाइन पे एटलीस्ट देयर इज सम इनर्ट्स हियर. इफ आई टेक इट एज 0% इनर्ट्स हियर, देन देयर इज नो क्वेश्चन ऑफ डिक्रीजिंग इनर्ट्स. सो दैट्स व्हाई टू टेक अ बेसलाइन सेइंग दैट 20% 30% इनर्ट्स लिया तो क्या होता है लाइन मेरा, उसके बाद डिक्रीज किया तो क्या होगा? Right. So if I am increasing inerts, my concentration is
decreasing, rate is decreasing, conversion is decreasing, heat, if I take, let me write it for endothermic. एंडो में ये सब हो जाएगा, यहाँ पर क्या हो जाएगा, हीट एब्जॉर्ब, विल क्या हो जाएगा, इंक्रीज होगा डिक्रीज होगा, कन्वर्जन इंक्रीज हो गया सर कुछ क्या हो गया सर, वो सिद्धि बोल रही तो सर, क्योंकि अगर इनर्ट्स बढ़ेंगे तो टेम्परेचर कम होना चाहिए ना, लेकिन अरे ठीक है, लेट्स लेट्स लुक एट इट। एक्सोथर्मिक रिएक्शन लिया हमने, इनर्ट्स डिक्रीज किया, कॉन्सेंट्रेशन बढ़ा, रेट बढ़ा, कन्वर्जन बढ़ा, कन्वर्जन बढ़ा मीन्स एक्से बढ़ा, एक्से बढ़ा यानी ये बढ़ा, राइट कहाँ गया, ये बढ़ा, तो टोटल हीट रिलीज एक्से इंटू माइनस डेल्टा एच आर, हीट रिलीज बढ़ा, हीट रिलीज बढ़ा तो इंक्रीज टेम्परेचर बढ़ा। नाउ इफ यू टेक एंडोथर्मिक, एंडोथर्मिक अगर कॉन्सेंट इनर्ट्स इंक्रीज किया मैंने, राइट, तो कॉन्सेंट्रेशन डिक्रीज होगा। लेट्स लुक एट अदर वन, यही क्या इस केस डिक्रीज इनर्ट्स का, इंक्रीज किया, बिकॉज आई वॉन्ट टू एक्सप्लेन ऑन दिस चार्ट, डिक्रीज किया इनर्ट्स, डिक्रीज किया इनर्ट्स तो कॉन्सेंट्रेशन बढ़ गया, बराबर, रेट बढ़ गया, कन्वर्जन बढ़ गया, हीट एब्जॉर्ब क्या हो जाएगा, हीट एब्जॉर्ब क्या हो जाएगा, इंक्रीज होगा डिक्रीज होगा, कन्वर्जन बढ़ेगा, राइट, हीट एब्जॉर्ब इज इंक्रीज, हीट एब्जॉर्ब इंक्रीज हो गया तो क्या हो गया, टेम्परेचर क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा, बिकॉज इट इज हीट एब्जॉर्ब, इट नॉट हीट रिलीज्ड, समझ में आया क्या, हीट एब्जॉर्ब इज बेसिकली हीट इज रिमूव, जितना हीट रिमूव होगा उतना टेम्परेचर और बढ़ते जाएगा, दैट इज व्हाई टेम्परेचर इज गोइंग दिस वे, डिक्रीज किया इनर्ट, समझ में आया सिद्धि ये, हाँ सर, राइट, तो उल्टा है, अगर इंक्रीज किया तो उल्टा आएगा इफेक्ट, अगर मैंने इंक्रीज किया कम इनर्ट्स, इनर्ट्स इंक्रीज किया तो कॉन्सेंट्रेशन कम हो जाएगा, कॉन्सेंट्रेशन कम हो गया रेट कम हो जाएगा, रेट कम हो गया कन्वर्जन कम, कन्वर्जन कम हो जाएगा तो हीट एब्जॉर्ब कम हो जाएगा, राइट, हीट एब्जॉर्ब इट्स रिलेटिव टर्म, राइट, पहले जितना होता था उससे कम हो गया एब्जॉर्ब तो टेम्परेचर बढ़ जाएगा, समझा, यस सर क्लियर, राइट, सो बेसिकली यू हैव टू लुक एट, बिकॉज इट इज हीट एब्जॉर्ब, यानी रिएक्शन इज एक्चुअली टेकिंग अवे द हीट, रिएक्शन मिक्सर टेकिंग अवे द हीट, तो डेफिनेटली इट हैव अ उल्टा इफेक्ट ऑन द टेम्परेचर रादर देन एक्सोथर्मिक का इफेक्ट, एक्सोथर्मिक में हीट रिलीज हो रहा है इसलिए टेम्परेचर बढ़ रहा है, इसमें हीट एब्जॉर्ब हो रहा है तो रिड्यूस हो जाएगा टेम्परेचर, इट्स अपोजिट इफेक्ट ऑफ एक्सोथर्मिक, एग्जैक्टली अपोजिट इफेक्ट, इज दैट क्लियर सिद्धि, यस सर, ओके, सो नाउ वी नो दैट दीज आर द कर्व्स फॉर It is applicable for all, MFR, FBFR, we have not assumed anything, energy balance jo kiya tha, we have done energy balance, we have not assumed it is PFR or MFR, so it is applicable to both PFR and MFR, but PFR mein, as I explained before, PFR mein, if you look at this inlet, to yahan par CA not rehta hai, XA not equal to 0 rehta hai, XA equal to 0 rehta hai, right? And as you pass through the reactor, conversion increases. यहाँ पर सम वैल्यू आएगा कन्वर्जन का और टेम्परेचर जो रहेगा यहाँ बढ़ते जाएगा बिकॉज इस सेट टेम्परेचर इंक्रीज राइट एक्सोथर्मिक रिएक्शन में दिस लेंथ ऑफ द रिएक्टर अलॉन्ग द लेंथ ऑफ द रिएक्टर द टेम्परेचर विल इंक्रीज
and conversion will increase. So what we have to do is, essentially, this is the path. For exothermic reaction, the path of the reaction, conversion and temperature will be this. As the conversion increases, your temperature is going to increase along the length of the reactor. So you can say you can actually map length to temperature on the right side. Whereas for endothermic reaction, it will be reduced. यहाँ पर कम होते जाएगा. As the conversion increases, यहाँ पर जाएगा. If I look at this exothermic, endothermic रहेगा तो उल्टा हो जाएगा. So as the conversion increases, temperature will go on reducing for endothermic reaction. Is this clear for PPFR? This is a very likely question. मैं तो दे सकता हूँ आपको. फाइनल में आएगा नहीं पता नहीं मेरे को. ठीक है. समझ में आया ये PFR में कैसे होगा? For adiabatic operation, how the temperature will vary along the length of the reactor for exothermic and endothermic reaction. Okay. अगर क्लियर है तो ठीक है. सो एंडोथर्मिक एक्सोथर्मिक हो गया, पीएफआर हो गया. नाउ इफ यू लुक एट मैक्सिलोरिएक्टर देयर इज ओनली वन कन्वर्शन. सो दिस ओनली ऑपरेटिंग पॉइंट इज जस्ट एनी पॉइंट. डिपेंडिंग ऑन द कन्वर्जन देयर इज अ टेम्परेचर. ये टेम्परेचर रहेगा, राइट? सो इफ आई टेक डिफरेंट कन्वर्जन्स आई विल गेट डिफरेंट टेम्परेचर इन द मैक्सिलोरिएक्टर. Assuming it is ideal, we are always assuming ideal. So that's what it says. For PFR, fluid in the reactor moves along the curve. For MFR, fluid jumps to the final value of conversion. Right? Here conversion changes to jara hai. CSTR mein conversion is one. Okay. These are all adiabatic operating lines. With increase in inerts, CP increases and the curve becomes more vertical, which represents isothermal condition. Ye humne dekha already, right? सो एज इंक्रीज करते जाएंगे आइसोथर्मल कंडीशन से आते जाएंगे. यहाँ पर वर्टिकल लाइन इज आइसोथर्मल कंडीशन, दैट मीन्स कॉन्स्टेंट टेम्परेचर, दैट मीन्स T1 इक्वल टू T2. ठीक है. एंड साइज ऑफ द रिएक्टर कैसे निकालेंगे? फॉर PFR, टेबुलेट रेट वर्सेज एक्सेल डेटा अलॉन्ग द एडियाबेटिक ऑपरेटिंग लाइन. बिकॉज आई सेड PFR के लिए the reaction is moving like this along the length of the reactor. So what you do is you define rate at different xa values, right? ye jo different xa values par rate nikalna padega, and then plot -1/(-r) versus xa curve normal jo hum karte hain, right? Find area under the curve for the required conversion. This is what we did in PFR, right? Unit 3. Mein. Same thing. समझ में आया कि ये कुछ नहीं करने का, जो हमारे को प्रैक्टिकल में किया वही करने का है. Find the value of rate at different xa values and plot 1/(-r) versus xa. Find area under the curve. MFR के लिए use the rate at the condition of the reactor, which is the rate, find the area of the rectangle, right? ठीक है. यहाँ पर इंटीग्रेट करने का, यहाँ एरिया ऑफ रेक्टेंगल निकालने का, यूजुअल प्रोसीजर जो रहता है PFR और PFR के लिए करने का. इज दैट क्लियर? एनी क्वेश्चन सो फार? सर वो PFR के लिए आउटसाइड द कर्व वाला वो बॉक्स लेते थे ना, आउटसाइड द कर्व? क्या
मतलब पूरा बॉक्स लेते थे नहीं सी एक से ये पार्ट के लिए ऑलवेज यू फाइंड एरिया अंडर द कर्व राइट और अगर कर्व अपना ऐसा है सपोज ऐसा है डजंट मैटर टू यू राइट सो दिस एक्स ए is 0. So what you do is you find area under the curve. And what does it give? Tau by C. Tau by? C A naught. Right. Or MFR ke liye, what you do is because there's only one operating point here. So what to do is in that case? Take the area of the rectangle here. लेकिन सर MFR के लिए भी curve होगा ना तो रेक्टेंगल के लिए होगा ये तो बता रहा हूँ मैं आपको दिस ओनली वन पॉइंट मैंने यहाँ क्या बताया था दिस नो कर्व फॉर MFR दिस ओनली वन पॉइंट बिकॉज इट्स ऑपरेटिंग एट अ फिक्स्ड कन्वर्जन MFR में कन्वर्जन चेंज नहीं होता है यस सर EFR में conversion changes along the length of the reactor. MFR there is only fixed conversion. There is only one operating point in MFR. There is an operating line in a PFR. There is a difference. Right? This is all operating line. And this is operating point. Understand the difference between PFR and MFR. ठीक है? Yes sir. So always this is a unit 3 में देख चुके हैं हमें. PFR में always area under the curve and MFR में area of the rectangle for that conversion. Okay, so now find a reactor size for adiabatic operation for plug flow and mixed flow reactors. ये बताया procedure से. So essentially he is showing a curve, XA versus minus RA का curve निकाला इसने how does it vary and he has drawn a lot of it for different RA values curve निकाला and then what he is saying is adiabatic line basically क्या हो जाएगा the rate will go on decreasing in a endothermic reaction. Why the rate will go on decreasing? अभी बताया मैंने जस्ट नाउ वी हैव सीन इट वेयर द रेट विल गो ऑन डिक्रीजिंग फॉर एंडोथर्मिक रिएक्शन एज कन्वर्जन इंक्रीजेस सेट टेंपरेचर डिक्रीज तो उसके पास हीट नहीं होएगा हां टेंपरेचर डिक्रीज होता जाएगा अलोंग द रिएक्टर राइट टेम्परेचर डिक्रीज भी बताया मैंने ऊपर ही बताया मैंने टेम्परेचर डिक्रीज इज एन एंडोथर्मिक रिएक्शन टेम्परेचर डिक्रीज एंडोथर्मिक रिएक्शन इन एक्सोथर्मिक रिएक्शन इंक्रीजेस सो इफ यू टेक एडियाबेटिक ऑपरेशन टेम्परेचर इज गोइंग टू डिक्रीज एंड दैट्स व्हाई द रेट इज गोइंग टू डिक्रीज एंड दैट्स अ एडियाबेटिक लाइन फॉर एंडोथर्मिक रिएक्शन एंड इफ यू प्लॉट वन अपॉन माइनस आर ए वर्सेज एक्स ए यू विल गेट समथिंग लाइक दिस अलॉन्ग दिस ए बी लाइन And what you get area under the curve is V by F A naught. ठीक है? Is that understood? Yes. So this could be another MCQ. Okay. So if you look at exothermic reaction में adiabatic line ले रहा है. Essentially क्या हो जाएगा? Temperature reaction rate of reaction बढ़ते जाएगा. यहाँ पर रेट कम हो रहा था
तो 1 बाय आर ए बढ़ रहा था, सी दैट दिस इज जीरो एंड दिस इज एक्स ए. सो एज द कन्वर्जन इंक्रीजेस रेट डिक्रीजेस, रेट डिक्रीजेस दैट मींस 1 अपॉन आर ए इंक्रीजेस, दैट्स व्हाई दिस कर्व इज इंक्रीजिंग. एंडोथर्मिक का एक्सोथर्मिक में यहाँ पर ऐसा बताया बट एक्चुअली इट विल समथिंग लाइक दिस. ओके सो एज अ कन्वर्जन इंक्रीजेस रेट इंक्रीजेस, रेट इंक्रीजेस 1 अपॉन आर ए माइनस आर ए डिक्रीजेस. यहाँ पर ऐसा कैसे बताया आई डोंट अंडरस्टैंड दैट बिकॉज ओके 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 ये हाँ ये क्या इफेक्ट है ये बराबर है. व्हाट इज दिस इफेक्ट हमने किया है एग्जाम्पल इसके ऊपर ऑटो कैटलिटिक नहीं है, ऑटो कैटलिटिक हमने देखा ही नहीं है, नथिंग टू विद ऑटो कैटलिटिक. हमने एग्जाम्पल भी किया है, कैलकुलेशन भी किया इसके ऊपर. इक्विलिब्रियम कन्वर्शन है ये, दिस इज एक्स ए एंड यू नो दैट आफ्टर एक्स ई अगर टेम्परेचर बढ़ाया तो कन्वर्जन गोज ऑन डिक्रीजिंग. हमने निकाला बताया व्हाट इज मैक्सिमम टेम्परेचर मिनिमम टेम्परेचर, मैक्सिमम टेम्परेचर फॉर एक्सोथर्मिक रिएक्शन. याद आ रहा है प्रॉब्लम किया था हमने. नहीं याद आ रहा है, ये सॉल्व दिस प्रॉब्लम एक दो दिन पहले किया हमने. We plotted that curve, कौन सा था समझ नहीं इसको. ऐसा कर आया था ना Yes. As the temperature increases, conversion XAE decreases. So this is what is happening. The rate as the conversion is increasing, temperature is increasing. So rate is increasing. So 1 by minus R is decreasing. But after equilibrium conversion, it will go the other way around. And again, area under the curve is your B by F naught. Okay. And for mixed flow reactor, because it's only one point. So we'll take whatever the point is, जितना भी कन्वर्जन है इसके लिए एडियाबेटिक पॉइंट क्या है वो लेने का, वो यहाँ प्लॉट किया हमने. जस्ट गेट द एरिया ऑफ द रेक्टेंगल. ये कर्व की जरूरत नहीं है हमारे को, बताया पता नहीं क्यों बताया, बट जस्ट नीड वन पॉइंट, यू डोंट नीड द कर्व फॉर मिक्स फॉर रिएक्टर. ठीक है, इज दैट अंडरस्टूड हाउ टू फाइंड द साइज ऑफ द रिएक्टर फॉर प्लग फ्लो एंड मिक्स फ्लो. सर वो फिर वन अपॉन माइनस आर ए वाला पॉइंट भी पता होगा क्या? क्या बोल रहे सर? एक से पॉइंटेड दिखा है ना इधर, तो वन अपॉन माइनस आर ए वाला भी पता होगा हमको. मैं समझा नहीं क्वेश्चन में सर. अगर कर्व नहीं दिया तो प्लॉट कैसे करेंगे? अरे यहाँ से ले रहे ना. ठीक है ये प्लॉट किया. ओके वॉट एवर इट इज यू नीड, यहाँ पर तो हो सकता है ना, देखा था हमने देर आर टू पॉइंट्स. विल सी देर आर टू पॉइंट्स एक्चुअली फॉर एक्सोथर्मिक रिएक्शन. इट कैन बी दिस, इट कैन बी दिस, विल सी दैट इन आई थिंक आज या कल देखेंगे. डिपेंडिंग ऑन टेम्परेचर देर कैन बी टू पॉइंट्स ऑल्सो, बिकॉज इफ यू सी दिस दो पॉइंट है यहाँ पर फॉर द सेम माइनस वन अपॉन माइनस आ रहे एक्स ए दो अलग अलग आ रहा है. विल सी दैट एक एग्जांपल आएगा, बट लेट्स नॉट वरी अबाउट इट. एक पॉइंट रहता है उसके अंडर एरिया रेक्टेंगल निकाला रहता है. ठीक है विल सी दिस एग्जांपल. ओके ठीक है, कोई क्वेश्चन है अभी इसमें? यू कैन ड्रॉ दिस कर्व, प्रॉब्लम नहीं है. इसने पॉइंट कर्व दिखाया तो यू कैन ड्रॉ द कर्व. एडियाबेटिक पॉइंट यहाँ पर दिया है इसमें, और इसमें क्या हो जाएगा यू लुक एट एक्स ए वर्सेस टी. एडियाबेटिक पॉइंट ये लिए, एडियाबेटिक लाइन कौन दिया है? सो इज एडियाबेटिक लाइन फॉर डिफरेंट कन्वर्शंस. ये ऑर्डर्ड लाइन बताया, एडियाबेटिक लाइन बताया यहाँ पर. सो
So this is being translated to this curve here. So the rate change होता जा रहा है ना every point यहाँ पर जो लेंगे यहाँ पर the rate is going to be different. That is why it is going down like this. पहले कम हो रहा है पहले बढ़ रहा है रेट और फिर बाद में कम हो रहा है रेट तो पहले बढ़ रहा है रेट तो नीचे आ रहा है बाद में कम हो रहा है रेट तो ऊपर जा रहा है ठीक है ओके सो बेस्ट एडियाबेटिक ऑपरेशन कैसे होगा फॉर PFR फाइंड बाय शिफ्टिंग द ऑपरेटिंग लाइन दैट इज चेंजिंग इनलेट कंडीशंस सो दैट रेट्स हैव हाईएस्ट वैल्यू लेट्स सी दैट नीचे पर रहेगा शायद okay so ultimately what we want is you want the maximum rates right find by shifting the operating line it is changing the inlet conditions so that rates have highest value ab yahan par dekhenge best location of adiabatic operating line for plug flow a trial and error procedure is required for mixed flow no such is required right so plug flow liya humne to x ray versus temperature plot humne dekha tha right जैसा डिक्रीज होता है यहाँ से यू हैव प्लॉटेड दैट सो व्हाट यू डू इज यू सिलेक्ट टेम्परेचर हियर एंड ड्रॉ द लाइन एडियाबेटिक लाइन विच विल गिव अस मैक्सिमम रेट्स ये रेट्स अलग अलग है यहाँ पर ये डिफरेंट रेट्स हैं यहाँ पर सो एट डिफरेंट टेम्परेचर्स विल हैव डिफरेंट रेट्स दैट्स व्हाट इज सेइंग कि करेक्ट टेम्परेचर रहेगा यू विल गेट द व्हाट यू कॉल मैक्सिमम रेट्स मिलेगा और अगर टू लेगा रहे लो रहेगा रेट तो कम रेट मिलेगा टू हाई रहेगा तो ज़्यादा रेट मिलेगा सो फाइंड बाय शिफ्टिंग द ऑपरेटिंग दैट इज द इनलेट कंडीशन दैट मीन्स टेम्परेचर जो इनलेट टेम्परेचर है T1 उसको चेंज कर देगा फॉर द रेट्स आर द हाईएस्ट वैल्यू दैट्स व्हाट इज शोइंग हियर आई एम चेंजिंग टेम्परेचर चेंज किया मैंने इनलेट तो हाउ डज द ऑपरेटिंग लाइन चेंज Does it give me the desired temperature conversion in there, right? यहाँ पर ज़्यादा लिया तो जहाँ पर यह अच्छी होगा यहाँ लिया तो ये अच्छी होगा यहाँ लिया तो कन्वर्जन या temperature should not exceed this value, no? हमने देखा था राइट दैट सॉल्व द प्रॉब्लम दैट फॉर दिस कन्वर्जन दिस मैक्सिमम टेम्परेचर इट शुड अकर सो इफ आई सिलेक्ट इनलेट टेम्परेचर फॉर विच द टेम्परेचर इज हायर देन दिस माई कन्वर्जन ऑटोमेटिकली विल गो डाउन यहाँ पर कन्वर्जन कम हो जाएगा मेरा अगर ये टेम्परेचर ले रहा था इट विल बी दिस आई नॉट गेट दिस डिजायर्ड कन्वर्जन ठीक है और अगर कम रहेगा टू लो जो दिया है तो इन दिस केस या सर वो डार्क लाइन जो है ना वो इक्विलिब्रियम कन्वर्जन का है क्या राइट दैट इज इक्विलिब्रियम कन्वर्जन I'm just trying to understand.
ये हॉरिजॉन्टल लाइन के लिए डिजायर्ड कन्वर्शन ये है, क्या तीनों लाइन के लिए कन्वर्जन कितना ही है? समझ नहीं आया जो तीन लाइन है तीनों लाइन के लिए कन्वर्जन तो एक ही है। हाँ कन्वर्जन एक, बट आज ट्राइंग टू कोरिलेट कि कन्वर्ज इक्विलिब्रियम कन्वर्जन ये है, दिस इक्विलिब्रियम कन्वर्जन राइट। सो आई वाज जस्ट वंडरिंग व्हाई इज टेकिंग दिस वन। Okay, okay. So this is the adiabatic lines, right? The adiabatic line भी है, तो ये conversion के लिए temperature आएगा। ये temperature भी, ये conversion के लिए temperature आएगा। और ये कन्वर्जन के लिए टेम्परेचर आएगा, इसके लिए आएगा। सो क्या हमने देखा था ना, मैक्सिमम इतने रहना चाहिए, मैक्सिमम शुड बी दिस मच। सो बिलो दिस इज फाइन, अबाउट दिस इज नॉट फाइन। समझ में आया ना? सो इफ आई कीप रिएक्शन टेम्परेचर बिलो दिस विच इज मैक्सिमम, इट इज ओके। हमने देखा था राइट, वी फाउंड आउट 78 डिग्रीज आया था हमारा 75% कन्वर्जन के लिए। So below this is fine, above this gaya to conversion will dip drop, and that is why this temperature is okay. This is too low and this is too high. Just too high wala to yahan par conversion drop ho jayega. Samajh mein aayega? Sir. सर वो लोकस ऑफ मैक्सिमम रेट्स एंड इक्विलिब्रियम कन्वर्जन का क्या डिफरेंस है? मैक्सिमम रेट्स है ये। हाँ मैक्सिमम रेट्स है, रेट्स है, कन्वर्जन नहीं है ये। यू बोल रहा है ना, सी वांट व्हाट वी वांट इज वी वांट मिनिमम साइज ऑलवेज, वी आर हैविंग एन इकोनॉमिक एनालिसिस। तो जितना रिएक्टर छोटा रहेगा उतना हमारा कॉस्ट कम रहेगा। तो जिससे कि मैक्सिमम रेट्स का जो कर्व है ये ऐसा है, मेरा इक्विलिब्रियम कन्वर्जन का कर्व ऐसा है। सो व्हाट इक्विलिब्रियम इज नेवर अचीव्ड, इक्विलिब्रियम इज ऑल अ थर्मोडायनेमिक क्वांटिटी विच इज डिजायरेबल बट नेवर अचीव्ड इन प्रैक्टिस। एक्चुअली व्हाट यू अचीव इन प्रैक्टिस इज डिपेंड्स ऑन द रेट्स, एंड दैट्स व्हाई वी स्टडी काइनेटिक्स। सो इज लुकिंग एट कि ये मैक्सिमम रेट्स मेरा यही है, सो हाउ डू आई मेक श्योर दैट आई गेट साइज विच इज मिनिमम, और व्हाट इज द ऑपरेटिंग लाइन फॉर दैट, बेस्ट लोकेशन क्या में रहेगा। सो यू आर व्हाट इज सेइंग इज बेसिकली वी वुड लाइक टू कीप समवेयर नियर द ऑपरेटिंग लाइन, बेस्ट ऑपरेट मैक्सिमम रेट्स किधर रखना पड़ेगा हमें। हेलो सर। या हाँ सर, वहाँ टेम्परेचर लिखा है ना टू लो, अगर वहां से भी स्टार्ट करेंगे तो कन्वर्जन मिल रहा है हमें डिजायर्ड, और ज्यादा टेम्परेचर भी नहीं बढ़ रहा है, तो वो क्यों नहीं यूज कर सकते? डिजायर्ड कन्वर्जन कहाँ मिल रहा है? वो ऊपर जा रही है ना टू लो वाली लाइन, कभी अच्छे नहीं होता है। This is never achieved in practice. In reality, what you get is along this maximum rates. This is ज़्यादा मिलेगा ही नहीं आपको। In reality, see this is thermo. This is CRE. You would understand difference between CRE and thermo. Thermo tells you कि ideal conditions रहेगा तो क्या होगा, ideal is never achieved, that is desirable, but you'll never achieve ideal
conversion or equilibrium conversion. Actual conversion is always going to be less than the equilibrium conversion, which is again fixed by this. समझा क्या प्रणाम? यस सर, थोड़ा थोड़ा. इट्स अ डिफिकल्ट टॉपिक, ऐसा इजी नहीं है. अभी तक इजी पढ़ रहे थे हम, अभी यूनिट 5 एंड 6 थोड़ा डिफिकल्ट वाला है. सो व्हाट इज सी अल्टीमेटली व्हाट इज सेइंग, लुक एट दिस. फॉर पीएफआर बेस्ट एडियाबेटिक ऑपरेशन लाइन, राइट? क्या रहेगा? वी वॉन्ट एक्चुअली फाइंड द एडियाबेटिक लाइन विच विल गिव अस द मैक्सिमम रेट्स बाय शिफ्टिंग द ऑपरेटिंग लाइन और दैट मीन इनलेट टेम्परेचर, सो दैट द रेट्स हैव हाईएस्ट वैल्यू. जितना रेट हाजिर रहेगा उतना हमारा वॉल्यूम कम रहेगा, बराबर? बताइए. जितना फास्ट रिएक्शन होगा उतना मेरा वॉल्यूम ऑफ रिएक्टर छोटा कम होता जाएगा. It comes from here itself. जितना रेट ज़्यादा रहेगा 1/r, जितना कम रहेगा उतना मेरा वॉल्यूम कम रहेगा, बराबर? जितना ऊपर जाएगा उतना वॉल्यूम बढ़ते जाएगा यहाँ पर. Yes. Ultimately, what we want is we want the maximum rates, and that is why he's saying कि we should follow the locus of maximum rates. क्योंकि रेट सेम नहीं रहने वाला है. पी एफ आर, वी आर टॉकिंग अबाउट पी एफ आर, राइट? दिस इज पी एफ आर. इन द पी एफ आर द रेट इज गोइंग टू चेंज अलॉन्ग योर लेंथ ऑफ द रिएक्टर. रेट कम होने वाला है बिकॉज कॉन्सेंट्रेशन कम होते जा रहे हैं. वॉट यू नीड टू डू, यू नीड टू फॉलो दिस रेट, लोकस ऑफ मैक्सिमम रेट. जितना रेट हाई रखेंगे थ्रू आउट उतना हमारा वॉल्यूम कम होते जाएगा. दैट्स व्हाई आई एम सेइंग यू हैव टू फॉलो दिस लोकस ऑफ मैक्सिमम रेट्स. हेलो सर. या सर, एक डाउट था सर, छोटा सा. सर आप माइनस आर ए को क्या लिखते हैं? माइनस आर ए इक्वल्स टू के सी ए. और पीएफआर में सीए आउटलेट को ज्यादा होता है ना, हाई होता है ना एमएफआर से? नहीं नहीं नहीं, कहा, किसने बोला? एक्स से ज्यादा होता है, एक्स से ज्यादा होता है. पैरेलल और पैरेलल रिएक्शन देख रहे थे ना हम, तो सीए अगर हाई चाहिए होता हमें तो हम पीएफआर क्यों यूज करते वहां? सीए इज ऑलवेज लाइक दिस. ये माइनस आर ए बोलो या माइनस सी ए बोलो, इट इज सेम कर्व इन द पीएफआर, बट इट इज ऑलवेज हायर देन दैट इन द एमएफआर. एमएफआर में एक ही वैल्यू रहता है, एमएफआर में एक ही वैल्यू रहता है बिकॉज इन एमएफआर दिस इज सी ए नॉट एंड दिस इज सी ए. So suddenly if this is say 1 mole per liter and it is 50% conversion, this becomes 0.5, immediately kam ho jata hai. Aur isme kya ho jayega, yahan par 0.5 hoga, yahan par 0.7 rahega, यहाँ पर 0.9 रहेगा, 8 रहेगा, यहाँ पर 0.9 रहेगा. सो कन्वर्ट कॉन्सेंट्रेशन इज हायर थ्रू आउट द रिएक्टर इन द पीएफआर, दैट इज व्हाई यू प्रेफर पीएफआर हाई कॉन्सेंट्रेशन के लिए. पूरा से एक्सप्लेन किया था मैंने आपको. हाँ ओके सर. नहीं सर, बड़ा कन्फ्यूजन दूर हो गया. ठीक है ठीक है, इट्स ओके, नो प्रॉब्लम, यू कैन आस्क एनी टाइम, नो प्रॉब्लम. That's what, see, what I'm saying is, ये जो हम कर रहे हैं ना, essentially, unit 1, 2, 3 आपका पक्का रहेगा, तो 4, 5 is easy. 1, 2, 3 में confusion है, तो 4, 5 is totally confusing. Because ultimately, it is how PFR में flow होता है और MFR flow होता है. That is what is important. That's what you should understand.
ठीक है यस सर. हेनरिक्स फ्लो रिएक्टर के लिए आई थिंक अगेन सर्चेस नो सर्चेस नीडेड बोलता है बिकॉज यू वांट देयर इज ओनली वन पॉइंट. हेनरिक्स फ्लो में एक ही रहता है कन्वर्जन दिया रहता है दिस इज द कन्वर्जन राइट सो ऑटोमेटिकली दिस इज फिक्स्ड बिकॉज दिस एडियाबेटिक लाइन जो लंग वो ड्रा करने का जो विच रीच इज दिस पॉइंट ऑन द कन्वर्जन लाइन और मैक्सिमम लोकस ऑफ मैक्सिमम रेट्स ठीक है. थोड़ा डिफिकल्ट है ये कॉन्सेप्ट दिस इज स्लाइटली डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड बट वी विल डू एन एग्जांपल आई थिंक यू कैन अंडरस्टैंड बेटर आफ्टर दैट. ठीक है एनी क्वेश्चंस एनी मोर क्वेश्चंस ऑन दिस सर. वो पे फार्म है ना जो लोकस ऑफ मैक्सिमम रेट है उस पे ही कट होना चाहिए ना करेक्ट इनलेट टेम्परेचर के लिए. यस होना ही चाहिए डेफिनेटली. यहाँ पर जो दिखाया इसने ऊपर बताया है. हाँ ऊपर बताया सर वही. Yes, shown above here. Exit and following. यहाँ पर ऊपर बताया इसने 9.9. सर वो एम एफ आर के लिए सही लग रहा है बट पी एफ आर में वो लोकस के आगे गए ना करेक्ट लाइक इनलेट टेम्परेचर का. राइट यहाँ पर एक्सप्लेनेशन कुछ दिया नहीं उसने. फॉर एक्सोथर्मिक रिएक्शन दिस मीन्स स्ट्रैडलिंग द लोकस ऑफ मैक्सिमम रेट्स बस ऐसे ही बताया. एक्सप्लेनेशन इज नॉट गिवन एट ऑल बट ठीक है. इसमें अगर ये टेम्परेचर लिया मैंने तो ये रेट आएगा मैक्सिमम रेट. आई एम नॉट क्लियर अबाउट दिस. कहने का मतलब है यहाँ पर नहीं लेने का. इट हैज़ टू बी समवेयर हियर इन बिटवीन दिस टू पॉइंट्स. ये अनडिजायर्ड टू आई है टू लोअर सो इट हैज़ टू बी अबाउट दिस. कहीं तुम्हें डाला उसमें नॉट क्लियर. देखता हूँ मैं कुछ कहीं और एक्सप्लेनेशन मिला तो बट बुक में यहाँ कुछ नहीं दिया है. सो बेस्ट रिएक्टर टाइप रिएक्टर विच मैक्सिमाइज वी बाय एफ ए ज़ीरो point from XA versus T graph. If the rate decreases with conversion, then use PFR.
आपका कुछ दिया है क्या? सो एसेंशियली ये थोड़ा कॉम्प्लेक्स है, बट आई थॉट आई विल गिव यू सम आइडिया. फॉर एक्सोथर्मिक रिएक्शन, इफ लास्ट टेम्परेचर इंक्रीज इन रिएक्शन देन रेट इंक्रीजेस फॉर लो वैल्यू ऑफ टू मैक्सिमम एट इंटरमीडिएट वैल्यूज ऑफ एक्स एंड देन डिक्रीजेस कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ ऑटो रेट. ये ठीक है, ऑटो रेट हमने किया नहीं है, सो लेट अस नॉट वरी अबाउट दिस थिंग. ये आपके एमसीक्यू में भी नहीं आएगा मोस्टली, ऑटो कैटलिटिक्स थोड़ा डिफिकल्ट होता है. इसको छोड़ दो, आई थिंक दिस कॉन्सेप्ट थोड़ा डिफिकल्ट है. ये what we need is essentially maximizes v by f zero, the rate decreases with conversion then pfr. let it be, इसको रहने दो, ऑटोमेटिक रिएक्शन का है, इसमें ज़्यादा मत करने का, छोड़ दो इसको. ठीक है, लिख दो, यहाँ तक काफ़ी है फॉर टेम्परेचर इफेक्ट्स. सर या सर एमएफआर में जो इक्विलिब्रियम कन्वर्जन है वहाँ पर कैसे मैक्सिमम रेट मिलेगा? क्या बोला आप? एमएफआर के लिए हाँ जो इक्विलिब्रियम कन्वर्जन है वहाँ पर ये मैक्सिमम रेट कैसे मिला? वहाँ पर मैक्सिमम रेट नहीं, वहाँ पर नहीं है, यहाँ पर है ना, ये क्लियर में है, ये मैक्सिमम है ना. दिस इज इक्विलिब्रियम कन्वर्जन एंड दिस इज मैक्सिमम रेट. आपका क्वेश्चन क्या था दीक्षिता? Can you repeat? किसी और को समझ में आया कि क्वेश्चन क्या था? रितेश या देवेंद्र? पूरा क्लियर नहीं आया आवाज. सर जो एक्से की लाइन है वो कट रहा है सर. वो बोल रही है वो जो एक्से की लाइन है ना वहाँ पे दिखाई है वो तीनों पॉइंट्स वो इक्विलिब्रियम कन्वर्जन है क्या? नहीं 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 नहीं, ये नॉट, ये इक्विलिब्रियम कन्वर्जन नहीं है, ये इक्विलिब्रियम कन्वर्जन ये लाइन है, ये बाहर वाली बोल्ड वाली. व्हाट इज शोइंग इज अगर ये टेम्परेचर सिलेक्ट किया मैंने तो ये मेरे को जब लोकस और मैक्सिमम रेट पे कितना मिलेगा कन्वर्जन, राइट? और ये इसके लिए क्या होगा, ये कन्वर्जन के लिए अगर टेम्परेचर टू हाई रहेगा तो क्या होगा, टू लो तक क्या होगा? ये करेक्ट टेम्परेचर लिया तो इट विल फॉलो ऑन द इक्विलिब्रियम और अदर लोकस और मैक्सिमम रेट्स, बराबर. यहाँ पर टू लिया तो इट विल बी एट अ लोअर रेट, जो मैक्सिमम रेट्स का है ना, यहाँ पर जो रहेगा दैट विल बी अंदर कर, राइट? वो रेट्स अलग रहेगा उसका. और यहाँ पर क्या हो जाएगा कि एसेंशियली टू हाई में क्या हो जाएगा, टेम्परेचर बहुत बढ़ जाए, क्या कन्वर्जन डिजायर्ड नहीं मिलेगा? कन्वर्जन कन्वर्ज टेम्परेचर बहुत बढ़ जाएगा और यहाँ पर क्या रेट ये हो जाएगा ना, हमारा रेट विल बी दिस वन, वी वांट एक्चुअली मैक्सिमम रेट्स ना, तो ये हो जाएगा. ये लोकस जो है मैक्सिमम रेट्स का हमारे को ये मिलेगा यहाँ पर, ये टेम्परेचर लिया था हमने, मैक्सिमम हाई मैक्सिमम ये जो है यह नहीं मिलेगा हमारे को ना,
ठीक है, इज इट ओके? ठीक है, फिर भी एक बार देख लो, अगर कुछ डाउट रहेगा तो यू कैन आस्क मी टुमारो। सर वो असाइनमेंट का क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो रहा है सर। कौन सा क्वेश्चन? 8 नंबर। 8 नंबर कौन सा असाइनमेंट? फोर्थ। फोर्थ असाइनमेंट कब ड्यू है सर? कल थी। ओके एक मिनट लेट मी सी। दिख रहा है ये? हाँ सर। कौन सा क्वेश्चन? 8। 8 में क्या है? फर्स्ट ऑर्डर लिक्विड फेज रिएक्शन के ऑर्डर में फॉर वन जीरो रिएक्टेंट इज इन फॉर्म ऑफ नाइट्रोजन। ठीक है, फिर भी एक बार देख लो। ओके, ये अभी काम किया नहीं है मैंने क्लास में, ये अभी मैं एक्सटेंड कर रहा हूँ डेट इसका। यूनिट 5 का है ना ये? यूनिट 5 सर, इसीलिए नहीं, ठीक है, मैं एक्सटेंड कर रहा हूँ डेट। मैंने, मेरे को लगा था हो जाएगा ये, लेकिन नहीं हुआ है, तो आई विल एक्सटेंड द डेट। तो ये अभी कॉन्सेप्ट कवर नहीं। सर 7 हां 7 7th क्वेश्चन भी थोड़ा समझ में नहीं आ रहा है क्या कर रहा हूं। 7 भी अभी मैंने कवर नहीं किया, तो रहने दो, आई विल एक्सटेंड द डेट। 7, 8 अभी कवर नहीं किया, बाकी सब हो रहा है क्या? बाकी सब होना चाहिए मेरे ख्याल से, सिर्फ 7, 8 कवर नहीं किया मैंने। 9 भी नहीं होगा, 9 भी नहीं होगा, और 10 भी नहीं होगा शायद। ठीक है ना, ये 4-5 क्वेश्चन नहीं होंगे, क्योंकि अभी पूरा यूनिट ख़त्म नहीं हुआ हमारा, वो कॉन्सेप्ट कवर करने में आई थिंक कल करना चाहिए मैंने, कल होना चाहिए। क्या बोल रहे हैं? हाँ, मेरे को लग रहा है मैंने आज नहीं किया होगा, मैंने यूनिट 3 का किया होगा आज का, यूनिट 5 का मैंने आज का नहीं देखा, बिकॉज मेरे को पता था आज तक नहीं होगा यूनिट 5, तो संडे का आया तो फिर ठीक है, यू हैव टाइम। ठीक है, क्या बोला रितेश सर? वो एक बार 6 का भी बता दीजिए ना, क्या करना है 6 में? 6 में क्या है? डॉट रिप्लेसमेंट के एंड क्या है नाम ने क्लास में नहीं किया क्या हमने क्लास में? हाँ हाँ सर, थोड़ा याद नहीं। के एज अ फंक्शन ऑफ टेम्परेचर निकाला था हमने इक्वेशन रिलेशनशिप, जैसे डेल्टा एच निकाला था हीट ऑफ रिएक्शन एज अ फंक्शन ऑफ टेम्परेचर, वैसे के एज अ फंक्शन ऑफ टेम्परेचर निकाला था ना हमने, डेरिवेशन किया था जितना मेरे को याद है। बाकी का 7, 8, 9, 10 नहीं हुआ होगा, उसे अभी करने का मेरे को, बिकॉज यू रनिंग लेट, इसीलिए मेरे को प्रैक्टिकल उड़ाने का है थ्योरी में। ठीक है, प्रैक्टिकल में डिफिकल्टी तो पूछ सकते हो कल परसों कभी भी, सैटरडे को हम प्रैक्टिकल में थ्योरी करेंगे, नहीं तो यूनिट 6 नहीं होगा हमारा। ठीक है।